رسوله النبي الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عنه او كما قال عليه الصلاه والسلام جناب اسپیکر شکریہ اس ماحول میں میں ایک سوچ پہ مجبور ہو گیا ہوں سب مجلس مایوسی ہی مایوسی کی ہو رہی ہے گل و شکو کی ہو رہی ہے یہ مایوسیاں یہ گل شکوے ہم سے کیسے ختم ہوں گے میرا کوشش ہے کہ اس بارے میں کچھ معروضات اپنی استعداد کے مطابق پیش کر لوں میں تو اپنی ملک کی نام کے لحاظ سے سوچ رہا ہوں میرے پیارے ملک کا نام اسلامی جمہوریہ ہے یہ نام ہم سے کیا تقاضے کر رہے ہیں ہم کو کیا سبق دے رہے ہیں اس نام کی مناسبت سے ہم کہاں سے اپنے لیے کامیابی کی راہیں تلاش کریں اس بارے میں کوشش کروں گا مزاج بھی یہ ہے کہ مختصر بات کرنا چاہتا ہوں احادیث کی روشنی میں کوشش کروں گا کہ میں بھی سبق حاصل کروں اور میں تو تجویزیں پیش کروں گا اپنی ساتھیوں پہ امید ہے کہ اگر وہ میری باتوں پہ غور کرے شاید قوم کے لیے مزید ترقی کا باعث بنے اور مزید کامیابی کی راہیں وہ نکال سکے میں اس طرح سوچ نہیں کر سکتا نام ہم سے تقاضا کر رہی ہے میں دیکھ رہا ہوں 18 سے اس ماحول میں آیا ہوں پہلے سے یہ ماحول کبھی نہیں دیکھا ہے نہ سوچا ہے 19 میں کتنے پریشان کن حالات ہم سوچ رہے تھے کہ حکومت ملک کو کامیابی پہ طرف لے چلے گا کورونا کی بیماری آفت آ گئی ترقی کی بجائے ہم تنزل پہ چل پڑے پچھلے سال پھر کرونا کے بعد کتنی بیماریوں کی نامیں بدلتی رہی پروپیگنڈے ہوتے رہے کہ اس سے سنگین بیماری آ گئی ہے پھر پچھلے سال کا سیلاب اللہ تمام انسانیت کو اور دنیا کو ایسے سیلابوں سے بچائے لیکن اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایسی کردار اپنائے اسباب کو صحیح طریقے سے استعمال کرے لیکن انسانیت کے اخلاق جو ایسے آفتوں اور سیلابوں کی رکاوٹ کے ذریعہ بنتے ہیں وہ اخلاق اور کردار ہمیں اللہ نصیب فرما دے ترقی کی بجائے بجٹ کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی بجائے وہ بجٹ کا سب کے سب سیلاب کی طرف متوجہ ہو گیا پھر بھی سیلاب کی مناسبت سے ہم اتنا تعاون نہیں کر سکے اب اس دور میں بجٹ آ گیا ہے لیکن پاکستان کی یہ اسمی گرامی ہم سے کیا تقاضے کر رہے ہیں اور پھر کس طرح سے ہمیں سبق لینا چاہیے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں یہاں جب آیا ہوں تو 5 سال میں بار بار ریاست مدینہ کا نام سن رہا ہوں اللہ ہمیں اور سب مسلمانوں کو بلکہ انسانیت کو اللہ ریاست مدینہ سے سبق حاصل نہیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے میں 100% دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ انشاءاللہ عالم دنیا خوشی امن و امان سے استوار ہوگی بجٹ کی بات ہو رہی ہے مشکلات کی بات ہو رہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جیسے مشکل جتنے مشکلات آئے ہیں اس مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے بڑوں نے کیا کردار ادا کیا ہے ورکر اور عوام نے کیا کردار ادا کیا ہے پھر اللہ کی طرف سے کس طرح قدرت نازل ہو گئی ہے
मैं तो इसकी तरफ जा रहा हूँ, लेकिन इससे पहले मैं अपने इस ऐवान में, इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान में मुझसे समझदार और तजर्बाकार होती हुई एक दरख्वास्त पेश करता हूँ कि अगर हमारा किरदार, हमारा उठना बैठना, हमारा असेंबली में जज्बा सही मेयार का रहा, मुझे उम्मीद है कि जितने वोटर ने मुझे वोट दिया है, जितने वोटर मेरी मुखालिफ गए हैं, इंशाल्लाह मेरी किरदार को वो सबक बनाती हुई वो भी वही किरदार अपनाएगा। और जब किरदार कौम का एक हो जाए तो इंशाल्लाह मुल्क तरक्की पे गामजन होगा। मेरा दावा है कि ये मेरे साथी जो इस मजलिस असेंबली में बैठी हुई है, इसमें एक भी ऐसी नहीं है कि मुल्क की तरक्की नहीं चाहता, कि 100% आवाम में से एक भी ऐसा नहीं है कि उसका जज्बा ये ना हो कि मुल्क तरक्की कर सके। लेकिन ये दिन जब बजट पेश करते हैं तो खसारे ही खसारे में होते हैं। क्या वजह है? काश हम सही सबक हासिल नहीं कर सके। परेशानी की बात नहीं है, मैं मदीना मुनव्वरा के हालात बयान कर रहा हूं। मेरा यकीन है कि आज पाकिस्तान, मगरबी ममालिक, इस्लाम दुश्मन ममालिक पाकिस्तान को इस तरह घेरे में रखा है, जिस तरह अहजाब के मौके पर 5 हिजरी में मदीना मुनव्वरा को दुश्मनों ने घेरे में रखा था। लेकिन उस घेरे रख मुहासरा में आवाम और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया किरदार दिखाया है। हमें उस किरदार की दिखाने की ज़रूरत है, हमें उस किरदार की अपनाने की ज़रूरत है। इंशाल्लाह मुल्क जल्द इस मुश्किल से निकल जाएगा। हदीस मुबारक का मफहूम है, अबू तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट मुबारक पर मैंने पत्थर देखे कि उन्होंने ये नकाने की वजह से ये बांध है कि तकलीफ महसूस ना हो, मैं सब्र न कर सका। हमारी आवाम को ये तौफीक अल्लाह नसीब फरमा दे, मेरे अकाबिर को अल्लाह ये तौफीक नसीब फरमा दे कि मुल्क के लिए ऐसी परेशानी भी बर्दाश्त करे। घर किया, घर में पूछते हैं कि कुछ गर्मी है या नहीं, जवाब आया एक बकरी का बच्चा है 4 महीने का, तकरीबन 2-3 किलो गंदम है। खुशी हुई कि शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबी के लिए मैं खुराक का इंतजाम कर सकता हूँ। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अनु छोटा बच्चा था उस वक्त, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा कि मेरी गर्मी तैयारी है, आपके लिए रोटी किया गया है, लेकिन इतने लोग आए, इतना नहीं कि सब खा सके। हमारे बड़ों को ऐसे ऐलान की तौफीक अल्लाह नसीब फरमा दी, वज़ीर आज़म साहब को भी और हमको भी अपने इलाकों में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, खैर है, अल्लाह बरकत डालेगा, सब आइए। परेशानी लाहिक हो गई, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, रोटी पकाने की इजाज़त दी, सालन निकालने की इजाज़त दी। 10-10 आदमी आते हुए, सैकड़ों आदमी रोटी खा गए। वो जो ख्याल था कि कुछ भी नहीं है, सबसे खूब खा के घर से रुख्सत हो गए। ये तो खुराक की बारी है। मेरे इलाके में खुश एहसास अब नहीं है, मुझे कुछ अफसोस है, लेकिन मेरा मिजाज अफसोस का नहीं है। डेमो का जिक्र हो गया है। मेरे ज़िले में जनाब नवाज शरीफ ने 2018 में खुरम तंगी डैम का बुनियाद रखा। मेरे ज़िले में मरवत कनाल डैम की वजह के नाकाम हो गया है, अब फिर दोबारा तामीर हो रहा है, उसका जिक्र भी नहीं हो गया। 2 दरिया भी गुजरते हैं, लेकिन मैं दावे से कहता हूँ कि 90% इलाका लक्की मरवत का वो बारानी पानी से तो शराब होता है,
दरिया वसी उसको कुछ हिस्सा अभी तक नहीं मिला है। लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा था कि पानी का भी बता दूं, सफर में है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे हालात आ गए, सिर्फ मिजाज बनाने के लिए कहता हूँ, तंजिया के तौर पे नहीं कहता हूँ, हालात ऐसे आ गए, अवाम का हक होता है कि अपने बड़ों से मुतालबे करे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए कि पानी का पानी, पीने का पानी भी ख़त्म है, हमारे यहाँ पीने का पानी भी नहीं है, जा रहे हैं सफ़र पे, ऐसे इंतज़ाम भी नहीं है, छतराली से, और हम तो शिकवे करते हैं कि हमारे सड़कें ऐसे हैं, हमारी बिजली नहीं है, पानी भी, पीने का पानी भी नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जज्बा अल्लाह नसीब फरमा दी, अपने साथियों को सहूलत मुहैया करने के लिए हुक्म हुआ, हम दूर दूर भाग रहे हैं, हजरत अली से अबते चलो पानी तलाश करो, एक ऊंट मिला पानी वाला, मुख्तसर बयान करता हूँ, कहाँ से ले आ रहे हो, 24 घंटे लग गए हैं वहां से रवाना हूं। उस ऊंट वालों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए, उस ऊंट की पानी इस्तेमाल की गई, पानी में कमी नहीं आई, सब सहाबा को पानी मिल गए, बर्तन भी भरा दिए गए, ऐसे माहौल पे, ऐसे माहौल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आए हैं। मैं ये मुतालबा करूँगा कि मेरे अकाबिर, मेरे मिंबर हजरात बशमूल मुझे, अपने किरदार की तरफ तवज्जो होना चाहिए, इदारों को किरदार की तरफ तवज्जो देना चाहिए। ये कमज़ोर बजट, ये खसारे का बजट, अगर हम इखलास से काम करें, हम सही तरीके से इस्तेमाल कर सकें, तो इंशाअल्लाह हमारे मुल्क के लिए खुशी की खबर होगी, कामयाबी की फिक्र होगी। एक तो होगी यही इस्लाम की जज्बा, दूसरा जमहूरियत है, जमहूरी नाम है पाकिस्तान का, हमारे आवाम का खुसूसी ख्याल रखना चाहिए, हमारे आवाम की जज्बात की खुसूसी ख्याल रखना चाहिए, परेशानियों की इजाली का खुसूसी रखना चाहिए। जैसे हजरात ने फरमाया कि मुराहत याफ्ता हजरात के लिए तो ज़ियादतियाँ होती रहती है, लेकिन ये आवाम जो हमारी जमहूरी कुव्वत है, उनके लिए सही पैमाना नहीं रखा गया है। मेरा ये मुतालबा है तमाम पाकिस्तान की सतह से कि तमाम पाकिस्तान में, खुसूसन मैं दावे से कहता हूँ कि पसमानदा ज़िला, ज़िला लक्की मरत है, जो ज़िले पाकिस्तान में पसमानदा हो, मेरा मुतालबा है कि बजट में उस अज़ला का खुसूसी ख्याल किया जाए। अगर हमारे वज़ीर आज़म साहब, हमारे अकाबर कमज़ोरों का ख्याल रखेंगे, अल्लाह ताला की तरफ से इंशाअल्लाह नियामतों की बारिश होंगी, हम बाहर के मुल्क के मोहताज नहीं होंगे, हमें इतने ज़रख़ीज़ ज़मीनें, पहाड़े, जंगलात, दरिया मिले हैं कि इंशाअल्लाह हमारा मुल्क तरक्की पे कामजन होगा। थैंक यू, शुक्रिया सर, शुक्रिया, बहुत मेहरबानी।